يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال الله تعالى في موضع آخر أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف میرے بھائیو بزرگو نوجوانوں عزیز بچوں اور محترم خواتین ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہے بے شمار درود و سلام و تمام انبیاء و رسل پر خصوصاً خاتم النبیین جناب مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کے صحابہ پر تابعین پر اہل بیت پر تبع تابعین پر اور ان سارے مسلمانوں پر جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسان کے ساتھ پیروی کی میرے بھائی بزرگوں آج ہمارا ہندوستان جن حالات سے گزر رہا ہے وہ حالات صرف ہمارے یعنی مسلمانوں کے نہیں ہیں یہ سارے ہندوستانیوں کے سارے ہندوستان کے باسیوں کے باشندوں کے حالات ہیں اس تعلق سے میں آپ کے سامنے کچھ باتیں عرض کروں گا جو حالات آج ہمارے ہندوستانی باشندوں کے لیے ہیں اس میں مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے یہ بات سب سے پہلے اپنے ذہن سے کھرچ کر نکال دیجئے کہ یہ مسئلہ مسلمانوں کا ہے یہ سارے ہندوستانیوں کا مسئلہ ہے کیسے ہے میں اسے ذکر کروں گا جو ایکٹ ابھی لایا گیا ہے وہ ایکٹ ہے سی اے اے پہلے اسے سی اے بی کہا جاتا تھا سی اے بی یعنی سٹیزن امینڈمنٹ بل اور اسے بل اس وقت تک کہا جاتا ہے جب تک کہ وہ چیز پاس نہ ہو جائے اور جب پاس ہو جاتی ہے تو اسے ایکٹ کہا جاتا ہے تو سی اے اے ہو گیا ہے سی اے بی اب نہیں ہے اس ایکٹ کے تحت ہر وہ غیر مسلم جیسا کہ بتایا جا رہا ہے ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش سے ہندوستان آتا ہے اگر اس کے پاس کوئی بھی چیز نہیں ہے تو ہندوستان کا شہری قرار پائے گا اس ایکٹ میں ہمارے ان ہندو بھائیوں کے ساتھ بھی ظلم ہے جو سری لنکا یا دوسرے ملک سے ہجرت کر کے آتے ہیں اب بھلا بتائیے کہ سری لنکا سے جو ہندو ہمارے بھائی ہجرت کر کے آئیں گے وہ کہاں جائیں گے اس کے پیچھے جو مقصد ہے اس پر غور کیجئے چونکہ سری لنکا سے جو ہجرت کر کے آئے گا وہ تمل ناڈو میں بسے گا اور تمل ناڈو میں جو حکومت ہے وہ غیر بی جے پی کی حکومت ہے تو دراصل یہ ووٹ کا جو ہے کھیل اور تماشا ہے اسی لیے آپ کو معلوم ہوگا کہ شیو سینا نے یہ شرط رکھی تھی کہ آپ شہریت تو دیجئے لیکن 25 سالوں تک انہیں ووٹنگ سے محروم رکھا جائے تو یہ بات مد نظر رکھیے کہ یہ جو دو بل آئے ہیں مسلمانوں کے خلاف نہیں ہیں یہ سارے ہندوستانیوں کے خلاف ہیں اور اگر کہا جائے تو ساری انسانیت کے خلاف ہیں اس لیے کبھی بھی آپ اسے اپنا مسئلہ نہ بنائیے ہمارا مسئلہ بنائیے اپنا مسئلہ نہیں ہمارا مسئلہ ہے یہ ہم سارے ہندوستانیوں کا مسئلہ ہے جو بھی اس ہندوستان کا باسی ہے رہنے والا ہے خواہ مسلمان ہوں غیر مسلم ہمارے بھائی ہوں ہندو ہوں سکھ ہوں پارسی ہوں جین ہوں یہاں تک کہ وہ لوگ جو خدا کو بھی نہیں مانتے ہیں دہریا ہیں ان کا بھی مسئلہ ہے کیونکہ اگر ان تین ممالک سے دہریہ آئیں گے ایتھسٹ آئیں گے تو انہیں شریعت ملے گی یا نہیں ملے گی اس کا کوئی ذکر نہیں ہے تو دراصل یہ
देखा जाए तो इंसानियत के ख़िलाफ़ है, पूरे हिंदुस्तान के लोगों के ख़िलाफ़ है। तो ये बात सबसे पहले मद्देनज़र रखना चाहिए, और कभी भी इसे आप मुसलमान अगेंस्ट नॉन मुस्लिम का मसला मत बनाइए, पहली चीज़। दूसरा जो बिल इसके बाद आने वाला है, या दूसरा जो एक्ट आने वाला है, जिसे NRC कहा जाता है, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स, यानी हिंदुस्तान के बाशिंदों का एक दफ्तर होगा, एक रजिस्टर होगा, जिसमें सारे हिंदुस्तान के रहने वालों को शुमार किया जाएगा, उसमें उनका नाम दर्ज होगा। अब हम खुशफहमी मुब्तला हैं कि माशाल्लाह हमारे पास पासपोर्ट है, आधार कार्ड है, वोटर आईडी है, राशन कार्ड है, घर का बैनामा है, फुला है, स्कूल की LC है, PC है, मेट्रिकुलेशन की जो है पासिंग सर्टिफिकेट, बहुत सारे जो है डॉक्यूमेंट हमारे पास हैं, इसलिए हम हिंदुस्तानी हैं। ये गलत फहमी में आप मुब्तला मत रहिए। इसकी एक मिसाल मैं दूंगा, जो शख्स हिंदुस्तान का सदर जमहूरिया रह चुका हो, क्या उसके खानदान वालों के पास ये डॉक्यूमेंट नहीं रहे होंगे? क्या वो शख्स जो मुल्क की आज़ादी में शरीक रहा हो, उसके पास ये डॉक्यूमेंट नहीं रहे होंगे? क्या वो शख्स जो कारगिल की जंग में शरीक रहा हो, जिसका पूरा का पूरा खानदान, पूरी की पूरी नस्ल मिलिट्री में सर्विस करती हो, क्या उसके पास ये डॉक्यूमेंट नहीं रहे होंगे? ये डॉक्यूमेंट आपके काम नहीं आएंगे। नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन में किसे जो है किसका नाम आएगा, अल्लाह ही बेहतर जानता है। आप उन्हें डॉक्यूमेंट पर भरोसा मत कीजिए, क्योंकि ये दो मिसालें आपके लिए काफी हैं। और तीसरी चीज ये भी मत समझिए कि आसाम में जो NRC हुआ, उसमें ज्यादा जो है हमारे गैर मुस्लिम भाई, गैर मुस्लिम बरादरान वतन का नाम नहीं आया, मुसलमान बहुत कम थे। ये भी एक गलत तस्वीर आपको दिया जा रहा है, क्योंकि हिंदुस्तान में जो मुसलमानों की तादाद 15% ही है, तो 19 लाख में उनका 15% के हिसाब से आना चाहिए नाम, लेकिन जब देखा जाए तो 30-35% लोगों का नाम आया है। जैसे जेलों में हमारे मुसलमानों की तादाद ज्यादा है, उसी तरह NRC में जो खारिज हुए हैं उनकी तादाद भी ज्यादा है, लेकिन जब मुकाबला करते हैं गैर मुस्लिम भाइयों से तो हमारी तादाद कम नजर आती है और हम खुश हो जाते हैं। ये भी गलत फहमी है, इससे भी आपको दूर रहना चाहिए। परसेंट वाइज अगर देखेंगे तो आसाम में भी मुसलमानों को जो NRC से खारिज किया गया है, मुसलमान नहीं इंसानों को जो खारिज किया गया है, उसमें हमारे कौम का परसेंटेज ज्यादा है। और ये हमारा दस्तूर है, हमारा हक है, हम इस जमीन में पैदा हुए हैं, इसी जमीन पर हम सजदा करते हैं, इसी जमीन में हमारे जो है आबा अजदाद को दफन किया गया है, उनकी रूहें भी इसी जमीन में हैं, उनके जिस्म भी इसी सरजमीन में सड़े गले हैं, और इसी जमीन में हमें दफन होना है। ये जमीन हमारी है, इसलिए हमें इस बिल के बारे में संजीदगी से गौर करना चाहिए, संजीदगी से, और इसे बराए करम अल्लाह के वास्ते मुसलमानों और गैर मुसलमों का मामला ना बनाएं। सारे लोगों का मसला है, सारी इंसानियत का मसला है। हिंदुस्तान की आबादी दुनिया के तीसरे नंबर पर आती है, यानी इंसानों का एक थर्ड, 1/3 जो है लोगों का मसला है। इसमें हमारा भी मसला है, दूसरों का भी मसला है, इसको आप सामने रखते हुए कोई भी इकदाम कीजिए। और सबसे पहले ये बात भी मलहूज रखिए कि अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक सबसे अहम नेमत जो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में जिक्र किया है, जो मैंने सूरह कुरैश के जरिए आपके सामने जिक्र किया, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है ईलाफ कुरैश, कुरैश के मानूस होने की वजह से ईलाफ रहलत शिताई व सईफ, गर्मी और सर्दी के मौसम में सफर करने की वजह से क्यों सफर था वो, फलियाबुदु रब्ब हाज़ल बैत, तो उन्हें चाहिए कि गर्मी और सर्दी में जो आसानी से सफर कर लें बिला खौफ खतर के, फलियाबुदु रब्ब हाज़ल बैत, तो इसके शुक्राने में उन्हें इस रब के, इस घर के रब की इबादत करनी चाहिए। और रब कौन है, अल्लज़ी आतामहुम मिन जूअ, जिसने उन्हें भूख से खाना खिलाया, व आमनहुम मिन खौफ, और उन्हें खौफ से निजात दी। ये खौफ, जिस खौफ में हम तकरीबन जो है
चार पांच साल से मुब्तला है और ये खौफ का परसेंटेज धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। और अभी दो बिल आए हैं, दो एक्ट आए हैं, कल कौन सा एक्ट आएगा मालूम नहीं। आज अगर हम खामोश बैठे हैं तो कल तीसरा चौथा एक्ट भी आ सकता है। और यह एक्ट सारी इंसानियत के खिलाफ है, सारे जो है लोगों के खिलाफ है, सारे हिंदुस्तानियों के खिलाफ है। तो खौफ फैलाना भी, खौफ और डर फैलाना मुसलमानों में और हिंदुस्तानियों में, यह भी बड़ा जुर्म है। इसलिए कि अल्लाह की नेमत है, अल्लाह की नेमत का इनकार है। लिहाजा आप खौफ में मुब्तला ना हो, अल्लाह से दुआ करें। फलियाबुद रब्ब हाज़ल बैत, पहली शर्त इस घर के रब की इबादत करनी चाहिए। आपके अंदर जो खौफ पैदा हुआ है, जो डर पैदा हुआ है, उसकी वजह है कि आपने उस रब के, उस घर के रब की इबादत आपने छोड़ दी है। एक सर्वे के मुताबिक, बड़े अफसोस के साथ जिक्र करूंगा, एक सर्वे के मुताबिक हिंदुस्तान के 96% लोग नमाज नहीं पढ़ते हैं। कितने लोग? 96% लोग नमाज नहीं पढ़ते हैं। और जो 4% लोग नमाज पढ़ते हैं, उनमें भी फजर की नमाज का जो परसेंटेज है माइनस में है। इसलिए अल्लाह ने कहा कि आता मंजू की जो कंडीशन थी, जो नेमत थी भुखमरी, आज मुसलमानों में सबसे ज्यादा फकर फाका में मुब्तला लोग यही हमारी कौम है। वह आमनो मिन खौफ, जो दूसरी नेमत थी खौफ से नजात, सारे लोग खौफ में मुब्तला हैं और ज्यादातर हमारी कौम खौफ में मुब्तला है। क्यों? फलियाबुदु रब्ब हाज़ल बैत, इस कंडीशन के हमने खिलाफ वर्जी की है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं, वइज़ क़ाल इब्राहिम रब्बि जअल हाज़ा बलदन आमिना وارزق اهله من الثمرات من امن منهم بالله واليوم الاخر। इब्राहिम अलैहि सलाम दुआ करते हैं, मेरे परवरदिगार मेरे शहर को अमन वाला बना दे। क्या कह रहे हैं? अमन वाला बना दे। और दूसरी चीज, वारजुक اهله من الثمرات, और इस शहर के रहने वाले, इस मुल्क के रहने वालों को मुख्तलिफ जो है फलों से रिस्क दे। किसको दे? मन आमन मिन बिल्लाह वल यौमिल आखिर, जो अल्लाह और यौम आखिर पर ईमान रखता हो। यानी दो शर्तें, दो नेमतें, दो शर्तें। वहां पर दोनों नेमतों का तस्करा था और वहां पर मुझे अल्लाह की इबादत का जो है तस्करा था। ये मुसीबतें जो हम पर आती हैं, ज़हर फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत अयदी नास, जमीन में जो फसाद बर्पा होता है, खुश्की में जो फसाद बर्पा होता है, समंदर में जो फसाद बर्पा होता है, वो किस वजह से? बिमा कसबत अयदी नास, लोगों के अपने कारनामों, अपने करतूत की वजह से होता है। ये करतूत हमारे क्या हैं? सबसे पहली बुराई हमारी कौम में जो दाखिल हुई है, वो अल्लाह की वहदानियत के साथ खिलवाड़ है। अल्लाह की वहदानियत के साथ, अल्लाह की तौहीद के साथ, अल्लाह एक है, अल्लाह रब है, अल्लाह खालिक है, अल्लाह मालिक है, अल्लाह राजिक है, अल्लाह की इबादत होनी चाहिए। लेकिन आज हम अल्लाह के साथ नऊज़ बिल्लाह कितने खुदाओं की इबादत करते हैं। और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया था, अल्लज़ीन आमनू वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्म उलाइका लहुमुल अम्न, वो लोग जो अल्लाह पर ईमान लाए और अपने ईमान के साथ जुल्म नहीं किया। जुल्म क्या है? इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, यकीनन शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। तो हमारी कौम में से अक्सरियत अल्लाह की वहदानियत को नहीं समझ रही है। आज इस बिल के ताल्लुक से हम बाजारों में, सड़कों पर मुजाहरा तो कर रहे हैं, निकल तो रहे हैं, पुलिस तो भिड़ रहे हैं, लेकिन कभी हमने अल्लाह तबारक व तआला के सामने दुआएं नहीं की, अल्लाह के सामने मुजाहरा नहीं किया, अल्लाह के सामने प्रोटेस्ट नहीं किया। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वे बद्र में सहाबे किराम की सबों को तरतीब देते हैं। गज़वे बद्र में तरतीब देने के बाद अरीश में जाते हैं, खेमे में जाते हैं जो आपके लिए लगाया गया था, वहां अल्लाह से प्रोटेस्ट करते हैं। प्रोटेस्ट मैं कह रहा हूं, क्या कहते हैं? ऐ अल्लाह, अगर आज ये जमात खत्म हो गई तो इस दुनिया में तेरी इबादत करने वाला कोई नहीं होगा।
क्या कहा अल्लाह तबारक व तआला को, अगर आज ये जमात खत्म हो गई इस दुनिया से तो तेरी इबादत करने वाला कोई नहीं होगा। क्या हम और आपने अल्लाह तबारक व तआला से इस किस्म का प्रोटेस्ट किया है कि अल्लाह तबारक व तआला से इस तरह गिड़गिड़ा कर दुआ मांगा है? हम सिर्फ सोचते हैं कि हमारा हल इन कायदीन के हाथ में है, जो कायदीन जो है सियासी लीडरान हैं वो मुजाहरा करवाएंगे और हमारे मसाइल का हल हो जाएगा। मुजाहरा भी एक हल है, दुनियावी असबाब का इख्तियार करना भी एक हल है। इंसान बीमार होता है तो अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक उसके लिए इलाज करना वाजिब है। अल्लाह पर ट्रस्ट करके भरोसा करके नहीं बैठ सकता है कि अल्लाह ही जो है वही ना मरिस्त फो यस्फीन, और जब मैं बीमार होता हूं तो अल्लाह ही शिफा देता है, बोलकर नहीं बैठ सकते हैं। वो ट्रस्ट का एक आला दर्जा है जो 70,000 लोगों के लिए होगा जो जन्नत में बगैर हिसाब के जाएंगे। वैसा हमारा और आपका ईमान नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला वैसा ईमानदार हमें बनाए, वैसा ईमान हमारे अंदर पैदा करें। लेकिन अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मुताला कीजिए, हर जगह आपने असबाब को इख्तियार किया। मक्का में थे, किससे मदद लिया? एक काफिर से, अबू तालिब से मदद लिया। अबू तालिब से हेल्पफुल फजूल हुआ तो अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर मुस्लिमों से मुआहदा किया। आज हमारा मुआहदा अपने हम मसलक और हम मशरब लोगों से नहीं होता है। मेरे भाइयों बुजुर्गों, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में आपके लिए एनआरसी और सीए के अगेंस्ट में जाने के लिए बहुत सारी मिसालें हैं। आज हम मुसलमान आपस में इत्तेफाक नहीं कर सकते। एक प्रोटेस्ट करना होता है तो एक बैनर किसी जमात का होता है, दूसरा बैनर किसी जमात का होता है, तीसरा बैनर किसी सियासी लीडर का होता है। और जो मुजाहरा भी करते हैं, प्रोटेस्ट भी करते हैं, अपना जो है सेल्फी जो है फेसबुक पर डाल देते हैं। मकसद क्या है? अपने आप की तस्वीर, अपने आप को जो है शो ऑफ करना, बताना कि देखिए हमारे अंदर मुसलमानों का कितना गम है। क्या कभी आपने रात के उस वक्त जिस वक्त अल्लाह तबारक व तआला आसमानी दुनिया में आता है, आसमानी दुनिया में आता है, दुनिया से जो करीब आसमान उधर आता है और कहता है क्या कोई मफरत तलब करने वाला है, क्या कोई मफरत तलब करने वाला है, आए मैं उसे मफरत दूं, उसे बख्श दूं। ये वक्त है, ये टाइम है जिस वक्त अल्लाह तबारक व तआला हमारी दुआओं को कबूल करता है। असबाब इख्तियार कीजिए, असबाब इख्तियार कीजिए। मैं भी इस बात का कायल हूं कि आप प्रोटेस्ट कर सकते हैं जायज हुदूद में रहकर। उसके कुछ शरायत हैं। सबसे पहली शर्त यह है कि प्रोटेस्ट आपका हिंदू मुस्लिम तर्ज अमल इख्तियार ना करें। हमारी लड़ाई हिंदुस्तान के दस्तूर को बचाने के लिए है। हमारी ये लड़ाई हिंदुस्तान के दस्तूर को बचाने के लिए, इस्लाम को बचाने के लिए नहीं है। यह तसव्वुर होना चाहिए, टोपियां लगाकर नारे तकबीर बुलंद करते हुए ये मुजाहरा इस बात का इशारा देते हैं कि लड़ाई हमारी मुल्क के खिलाफ है। मेरे भाई बुजुर्गों, संजीदगी से काम लीजिए, हिकमत अमली अपनाइए, हिकमत अमली अपनाइए। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह हुदैबिया में मुश्रिकीन से भी मुआहदा किया था, मुश्रिकीन आपके हलीफ बन गए थे। हिकमत अमली अपनाइए, ऐसे लिबास पहन कर जाइए जिसमें आपकी शनाख्त ना हो सके, ये ना कहा जा सके कि ये लड़ाई जो है मुसलमानों के हिंदुस्तान के खिलाफ है। जो जायज लिबास जिसकी इस्लाम इजाजत देता है उसको सामने रखते हुए आप जाइए और अमन के साथ मुजाहरा कीजिए। सबसे अहम चीज अमन का क़याम है। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मन असबा मिनकुम मुआफन फी जसदिही आमिनन फी सिरबिही इंदहु क़ुत यौमिही फकअन्नमा हीज़त लहु दुनिया। जो शख्स सुबह उठे सेहतमंद हो, कोई बीमारी उसके अंदर ना हो, और वो अपने महल्ले में, अपने खानदान में, अपने कबीले में, अपने मुल्क में अमन सुकून से सुबह करे,
आज सुबह होते सबसे पहले व्हाट्सएप पर देखा जाता है कहीं 144 तो नाफिज नहीं है, कहीं निकलने से पहले हम चेक करते हैं, जाने से पहले कहीं इस इलाके में जाने में कोई खतरा तो नहीं है, अमन मकबूल हो चुका। मुआफन फी जसदी आमिनन फी सिर्बही इंदहु कूत यौमिही, उसके पास उस दिन की रोजी हो, सिर्फ उस दिन की। तो क्या है फकान माहिज़त लहु दुनिया, तो गोया कि उसके लिए सारी दुनिया समेट दी गई है, सारी दुनिया। तो अम को कायम रखना, अपने जायज हुकूक की बहाली के लिए मुजाहरा करना जायज है, लेकिन जहां अमने खलल डाला जाता है वहां आपका मुजाहरा गैर शरी हो जाता है, गैर इस्लामी हो जाता है, आपको उस पर गुनाह मिलेगा, अल्लाह के यहां आपकी बासपुरस होगी। अगर उस अमन में आपने किसी इंसान को नुकसान पहुंचाया, इंसान यहां तक कि किसी जानवर को नुकसान पहुंचाया, यहां तक कि अगर आपने किसी जो प्लांट को, किसी दरख्त को, किसी पौधे को नुकसान पहुंचाया अपने गुस्से के इजहार के तौर पर, गुस्से के इजहार के तौर पर अगर आप रास्तों से दरख्तों को काटना शुरू कर दें, बसों को जलाना शुरू कर दें, जानवर जो है उस आगजनी में जल जाएं, कितने कीड़े मकोड़े होते हैं जब आप आगजनी करते हैं, तो किसी जानवर को भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए, तब कहीं जाकर आपका मुजाहरा अमन माना जाएगा और इस्लामी शरीयत के दायरे में माना जाएगा। क्योंकि अमन को बर्बाद करना, अमन में बदअमनी पैदा करना, उसकी सजा अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ी सख्त मुकर्रर की है। मन क़त्ल नफ्सन बिग़ैर नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्ज़ फकअन्नमा क़त्ल अन्नास जमीअ, अगर आपके इस मुजाहरे की वजह से, आपके इस प्रोटेस्ट की वजह से किसी भी शख्स की जान जाती है, किसी भी शख्स की, नफ्सन कहा गया है, मुस्लिमन नहीं कहा गया, नफ्सन, मन क़त्ल नफ्सन बगैर नफ्सिन, कत्ल नफ्सन, आपने खुद कत्ल किया हो या आप उसके सबब बने हो, फकअन्नमा क़त्ल अन्नास जमीअ, तो गोया कि उसने सारी इंसानियत का कत्ल कर दिया। इतना प्यारा मजहब आपके पास है, इतनी प्यारी शरीयत आपके पास है, इतनी प्यारी हिदायत आपके पास है, आप उसे इख्तियार कीजिए। ये तसव्वुर दे दीजिए लोगों को, अपने हम वतनों को, इस मुल्क के दूसरे कौम के बाशिंदों को, कि वो आपके हमनवा हो जाएं, आपकी लड़ाई लड़ें, और बड़ी खुशी की बात है, बड़ी खुशी की बात है कि आज ये लड़ाई हमसे ज्यादा हमारे बरादरान वतन कर रहे हैं, हमसे ज्यादा। हमारा फर्ज ये बनता है कि हम उनका साथ दें, उनकी हिम्मत अफजाई करें। जो सेकुलर लोग हैं इस मुल्क में, जो दानिश्वर तबका है, उनका साथ दें, उनकी हिम्मत अफजाई करें, उनके साथ निकले और उनके साथ अपने हकूक को मांगना आपका हक है। मेरे भाई बुजुर्गों, ये कुछ बातें थी जो मैं आपके सामने अर्ज करना चाहता था, और इसके बाद मैं आप लोगों को ये पैगाम देना चाहता हूँ, गम ना करें, परेशान ना हो, मायूस ना हो, मायूस ना हो। क्यों? इसलिए कि हमने इस्लाम लाया है, ये शहादत है, गए उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, और अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है इन्नहु ला ययसु मिन रहमतिल्लाहि इल्ला अल-क़ौमुल काफिरून, अल्लाह की रहमत से सिर्फ काफिर जो है मायूस होते हैं। अंबिया की तारीफ को पढ़िए, मूसा अलैहिस्सलाम और फिरौन के वाक़े को पढ़िए। फिरौन कहता था अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा परवरदिगार हूं, अंजाम क्या हुआ? गर्क हो गया। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम 40 साल तक वादी ती में भटकती रही, कोई नेशनलिटी नहीं थी, भटकती रही, इतनी बदमाश कौम थी कि मूसा अलैहिस्सलाम को कहा जबान तो रब्बो का फकातिला इन्ना हाउना कायदून, ऐ मूसा तू और तेरा रब जा जंग कर, हम यहां बैठे हुए हैं, अल्लाह का शुक्र है कि हम मुसलमान ऐसे तो नहीं है, क्या अल्लाह हमारी मदद नहीं करेगा, क्या अल्लाह हमें यूं बेहाल छोड़ देगा? जरूरत इस बात की कि हम अल्लाह से मांगे, अल्लाह से प्रोटेस्ट करें, अल्लाह से रोए गिड़गिड़ाएं,
अल्लाह को एनआरसी और सीएए का हवाला दें कि ये सारी इंसानियत को ले डूबेगा, सारे लोगों को ले डूबेगा, और फिर इसके बाद क्या हो उसका जो है कुछ नहीं कहा जा सकता है। तो पहली बात, मायूस ना हो, हिम्मत रखें। इंशाअल्लाह अजीज आपको ये खुशखबरी देता हूं कि हमारे बरादराने वतन हमारे साथ हैं, हमारे पड़ोसी हमारे साथ हैं, हमारे कौम के लोग, हमारे मुल्क के लोग हमारे साथ हैं। हमें उनके साथ जो प्यार और मोहब्बत के साथ पेश आना है, इस मुल्क को बटने नहीं देना है, इस मुल्क को मजबूत बनाने के लिए जितनी भी कोशिश हम कर सकते हैं करना है। उसमें हमें नहीं देखना है कि शिया मुसलमान है, ये बरेली मुसलमान है, ये हिंदू है, ये पारसी है, ये दलित है, ये ब्राह्मण है, ये फुला है, ये फुला है। जहां आपने देख लिया वहां आपकी नाकामी जो है यकीनी है। एक हो सकते हैं तो बन सकते हैं मुर्शिद मुबी, वरना इन बिखरे हुए तारों से क्या बात बने। एक हो जाइए, इत्तेफाक कीजिए। इस इत्तेफाक में अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मुताला कीजिए। बेशुमार वाकयात हैं, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर मुस्लिमों से मुआहदा किया था, गैर मुस्लिमों से। और इस्लामी हुकूमत का एक जिम्मी का जो कायदा है वो भी असल में दरअसल गैर मुस्लिमों के साथ अमन सुकून के साथ रहने का मुआहदा होता है। मेरे भाई बुजुर्गो, मायूस ना हो, मायूसी कुफ्र है। और मुजाहरा कीजिए, पुरान मुजाहरा कीजिए, अपने हकूक के लिए बाहर निकलिए, आर्टिकल लिखिए, जो जिस तरह अल्लाह ने आपको ताकत दी उसका इस्तेमाल कीजिए, अमन को महूद रखते हुए। हथियार का इस्तेमाल, गाली गलोच का इस्तेमाल, व्हाट्सएप पे फेसबुक पे जो गाली गलोच करते हैं उससे बचिए। इस्लाम अमन शांति का मजहब है। इस्लाम अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मोमिन जो है बदकलाम नहीं हो सकता है। बहुत सारे मुसलमानों की पोस्ट में देखता हूं बदतमीजियां करते हैं, माँ बहन की गालियां लिखते हैं फेसबुक पर व्हाट्सएप पर। इस्लाम इस बात की इजाजत नहीं देता है। इस्लाम ने जिस बात की इजाजत दी है, आप अमन के साथ अपने हकूक, जायज हकूक के पामाली होने पर आप अपना जो गुस्से का इजहार कर सकते हैं अमन के दायरे में रहकर। मायूस नहीं होना है, अल्लाह से लव लगाना है। और अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था, इज़ा हज़बो अमरुन बादा इलस सला। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब कोई मामला आता फौरन नमाज के लिए आप चले आते, नमाज के लौटते। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला ये गम के जो बादल हैं, ये परेशानी के जो बादल हैं वो हमसे हटा दे। इस मुल्क को अल्लाह तो महफूज रख, इस मुल्क के बाशिंदों की अल्लाह तो हिफाजत कर, अल्लाह खुसूसन मुसलमानों की इस मुल्क में हिफाजत कर, क्योंकि सबसे ज्यादा मजलूम ये कौम है। साथ ही साथ हमारे वो गैर मुस्लिम भाई जो इस एनआरसी और सीए के एक्ट में जो है जुल्म के शिकार होने वाले हैं, अल्लाह इस मिंबर से दुआ करते होंगे अल्लाह को उनकी भी हिफाजत करना। अकुल कौली हादा वास्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्ब फस्तगफिरूहु इन्नहु वल गफूर रहीम।